एक बिल्ली बैठकर ब्रेड खा रहे थी तो इसका ध्यान एक छोटी बिल्ली पर जाता है जो भूख से रो रही थी। तो उसको अपने घर लेकर जाती है, फिर भी भूख से बिल्ली रो रही थी। तो बड़ी बिल्ली बाजार जाकर मिठाई बेचती है, खिलौना बेचती है, कोल्ड ड्रिंक बेचती है। फिर वो उस पैसे से दूध खरीदती है और दौड़कर घर लेकर जाती है और उसको दूध पिलाती है और दोनों साथ में खेलते हैं।